मैंने सेकेंड हैंड एसी तो सेल कर दिया, लेकिन उसका इंडोर यूनिट थोड़ा डल और येलोइश। मैं चाहती तो उसे ऐसे ही इंस्टॉल कर देती, कस्टमर ने भी कुछ नहीं बोला था। लेकिन एयर क्लीन कूलिंग सिस्टम का एक ही रूल है, जो काम करे दिल से करे। इसलिए मैंने पूरा इंडोर यूनिट प्रोफेशनली क्लीन और न्यू कलर के साथ करके दी। मैंने इसके लिए कोई भी एक्स्ट्रा रुपया पे नहीं किया था। ये एयर क्लीन की तरफ से उनके लिए सरप्राइज गिफ्ट था। कस्टमर सिर्फ एसी नहीं लेके गया, एयर क्लीन का ट्रस्ट लेके गया। इसलिए लोग प्राइस नहीं, एयर क्लीन का नाम याद रखें। एयर क्लीन कूलिंग सिस्टम, जहाँ हर इंस्टॉलेशन पे हमारे नाम की पहचान होती है। तो नाम से नहीं, काम से नंबर 1 बनो।